और आंटी जी का रिएक्शन कैसा था जब उन्होंने देखा कि भाई आप फेमस हो रहे हो? खुश हुए वो तो। सबसे पहले तो हमारे बच्चे जब साथ में आए, तो बच्चे जब साथ में आए तो इन लोग कंटिन्यू कर दिए वीडियो को हमारा, तो अच्छा रिस्पॉन्स आने लगा। तो उसके बाद घर वाले भी खुश हो गए। और एक चीज़ लक्की जी बता दे रहे, आज हम जो आप देख रहे हैं कि हम गाड़ी लिए हैं स्कॉर्पियो है, उसका 77 का नंबर है। अरे वाह। हाँ। और सागर का बर्थडे भी 7 है। और हमारा यूट्यूब का पहला पैसा भी 7,000 आया था। अरे वाह। सब साथ में ही चल रहा है हम लोग का।